ही बारात लेकर आएंगे। वसुंधरा के जाने के बाद मालती कंचन पर आग बबूला होकर बोली, क्यों री काली कलोटन, तुझे कहा था ना कि अपने बदसूरत मुंह पर घूंघट ओढ़ कर बाहर आने को। अगर तेरी वजह से आज मेरी कोरी बेटी का रिश्ता कट जाता तो तेरी तो शादी हो नहीं रही। कम से कम अपनी बहन का तो घर पास जाने दे। अपनी सौतेली माँ मालती का दिया गया ताना कांटों की तरह कंचन के मन पर जा लगा। माँ, क्या मिलता है तुम्हें इस बेचारी का दिल दुखाकर? तू चुप कर विद्या, भूल मत, ये तेरी सौतेली बहन है। ये कभी तेरी खुशियां नहीं चाहेगी, बल्कि तेरा बुरा चाहेगी। एक दिन तू बड़ा पछताएगी विद्या। ये कहकर मालती वहां से चली गई और कंचन फूट फूट कर रो पड़ी। विद्या, क्या मैं इतनी बुरी हूं कि अपनी बहन की शादी तोड़वा दूंगी? विद्या ने कंचन के आंसू पोंछे और डबडबाई आंखों से उसे देखकर कहा, मेरी बहन, माँ ने सिर्फ तेरा ऊपरी रंग देखा, आज तक तेरा प्यार भरा मन देखा ही नहीं, मगर तुम्हारी ये बहन है ना। भले ही विद्या और कंचन सौतेली बहन थीं, मगर दोनों के बीच सगी बहनों से बढ़कर प्यार था। हालांकि विद्या गोरी सुंदर थी और कंचन काली, मगर उसके बाल उतने ही लंबे काली। वसुदेव ने अपनी पहली पत्नी सुलोचना के मरने के बाद मालती से दूसरी शादी की। हालांकि दोनों का यह पुनर्विवाह था। मालती अपनी बेटी विद्या को साथ लेकर आई। विद्या ने तो कंचन को अपनी बहन मान लिया था, मगर मालती कंचन के काले रंग की वजह से उसे बेटी न ही मान सकी और न ही अपना सकी। यह भेदभाव वसुदेव से देखा नहीं गया और वो सदमे में चले गई। हालांकि मालती ने कंचन को गरीब घर में ब्याहने के लिए बहुत से ऐसे रिश्ते देखे, मगर उसके काले रंग के चलते वो भी रिश्ते वाले उसे ठुकरा गए, क्योंकि कहते हैं ना, नियति का तय हुआ कोई नहीं टाल सका। जिसके बाद विद्या की शादी अमीर घर में तय हो गई और गुजरते दिन के साथ शादी की रस्में अब शुरू हो गईं। विद्या बेटी, देख, मैंने तेरे हल्दी और मेहंदी के लिए 2 लहंगे बनवाए हैं। सुंदर है? हाँ माँ, बहुत सुंदर है। पर माँ, कंचन के लिए लहंगा? कंचन का नाम सुनते ही मालती चिढ़ गई। अरे, शादी तेरी है, उसकी थोड़ी होने वाली है। दुल्हन तू है और कंचन मेरी बहन। अरे देख, इस पीले वाले लहंगे में कितने अच्छे बेल बूटे हैं, और ये हरा वाला लहंगा मेहंदी के टाइम पर पहनना है। तेरी माँ ने कैमरे वाले को भी बुलाया है, और तू चिंता मत कर, उसे भी दे दूंगी मैं कपड़ा। थैंक यू माँ।